चलिए, तो आज हम आप लोगों को एक बहुत ही रोचक तथ्य के बारे में बताते हैं हमारी बॉडी के अंदर। जैसा कि यदि आप लोगों को पता होगा कि हम लोग को छींक आता है, छींक आती है या खांसी होती है, जैसे छींकना, छींकना या खांसी, ठीक है। जब हमको छींक आती है तो छींक आते टाइम पे, जैसे मान लीजिए सामने कोई इंसान है और आपको छींक आती है अच्छी, तो जो हमारे मुंह से जर्म्स और सलाइवा वगैरह जो बाहर निकलता है, ठीक है, जो हमारे मुंह से चीजें जो बाहर निकलती हैं, तो छींकते टाइम 140 किलोमीटर की स्पीड से बाहर निकलती हैं। कितनी? 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकलती हैं। तो आप लोग याद रखिए, जब भी आप लोग छींकिए तो मुंह में कपड़ा या रुमाल या कुछ भी करके, या कि अच्छी इस पोजीशन में छींकिए, तो जो जर्म्स वगैरह होते हैं तो यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। सबसे बेटर पोजीशन होता है क्योंकि हमारी बॉडी के यहाँ का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा रहता है। जैसे आपको छींक आती है तो अच्छी, जब आप यहाँ छींकोगे तो आपके जर्म्स यहाँ आ जाएंगे। नॉर्मली इस एरिया का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, जिस वजह से जो जर्म्स वगैरह रहेंगे वो डेथ हो जाएगी उनकी। क्लियर? फिर यदि हम बात करें खांसी, तो जब अपने को खांसी आती है तो खांसी का स्पीड होता है 80 किलोमीटर पर आवर। तब भी याद रखिए, यदि आपको खांसी आती है तो भी आप मुंह में कपड़ा या रुमाल लगा के छींक सकते हैं। यदि वो चीज़ अवेलेबल नहीं है तो सबसे बेस्ट अपन ऐसा। क्लियर? तो ये चीज़ हो गया हमारी बॉडी के दो बढ़िया फैक्ट।